ये बताइए आप कहाँ से हैं? जी हम जिला पीलीभीत से हैं। जिला पीलीभीत से। तो ये आपका आप बता रहे थे कि मेरा ऑपरेशन बोल रखा था। L5 में हाँ हाँ। बोला। तो जब आए होगे बड़े बड़े दिमाग में बड़ी बड़ी फितूर अरे, पड़ रहा होगा कि मैं ठीक हुआ नहीं हुआ या मैं ठीक हो सकता हूँ नहीं हो सकता। बहुत टेंशन थी। ये बताइए आप ऑपरेशन की जरूरत तो नहीं है? नहीं ऐसा कोई नबने में झुकने में कैसे भी कोई तकलीफ तो नहीं है? कोई दिक्कत नहीं है। हाँ इधर आओ, एक मिनट रुको, इधर आओ। कोई दिक्कत नहीं। कि मैंने कर दिया होगा आपसे जी। वजन उठाओ, ठीक है? हाँ, हटो। कोई वजन उठाने में कोई दिक्कत तो नहीं आई? नहीं अभी नहीं। ये हल्का हुआ है? हाँ। दिमाग हल्का हुआ है? जी। बॉडी हल्की हुई है? जी। उठ बैठ के और दिखा दो फटाफट। शाबाश। पहले उठने बैठने झुकने की सबकी मैंने कर दिया होगा। जी झुक के दिखाओ, ठीक है? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई और दूसरा ट्रीटमेंट आने लेना चाहे ले सकता है? जरूर बिल्कुल। या तो मतलब आप ये बताएं कि या तो आप भरोसा करके आए वरना ना आए। जी भरोसा करके आइए और सबको आराम मिलता है, आपको भी मिलेगा। नहीं ये वरना आए ही नहीं। जी वरना हम बिल्कुल ठीक कर देते हैं, आराम का नहीं देते। चाहे गठिया हो, ब्लड प्रेशर हो, थायराइड हो, आपके क्या नाम वेरिकोस वेन्स हो, और ये आपके L4-5 हो, हाँ, ये C1 से लेकर C8 तक हो, नहीं तो सर्वाइकल हो, माइग्रेन हो, और आपके क्या नाम है मिर्गी दौरे आते हो, और क्या नाम है या मतलब डॉक्टर ये कह रहे हैं कि आपको अटैक आ जाएगा, अटैक की परेशानी है वो भी हम ठीक करते जी। हैं। तो ये हमारे पास पूरा इलाज है, चाहे ब्लड प्रेशर हो, ये हम परमानेंट ठीक कर देते जी हैं। जैसे ठीक है, जैसे हार्ट अटैक वालों का कितना वो खर्चा? ठीक हो जाता है देखने के बाद में। कमी लेते हैं, एक बार आ गया। हाँ कमी लेते हैं, एक बार दिखवाएं। है, और 1% हमारे इलाज से आप खुश हैं? जी। बस खुश ही हैं आप, ठीक है? काम करते रहो टेंशन फ्री के। जी।